दोस्तों आज मेरी शॉप पर 1987 की चाबी वाली अलार्म घड़ी रिपेयर होने आई है, जो कि बड़ी मुश्किल से रिपेयर हुई हमारी शॉप में, क्योंकि आजकल इन्हें कोई नहीं बनाता। मैंने भी आज बहुत सालों बाद इस घड़ी को देखा। ये घड़ी रिपेयर मेरे पापा जी ने किए हैं। इस घड़ी का सेकंड का कांटा नीचे दिया हुआ है।